राजधानी कप सिरप जबत घटना एमएस फार्मा केयर इंडिया मालिकों को धरने पुलिस चढ़ाऊ जारी। एमएस फार्मा केयर इंडिया को अहमदाबाद हिमाचल प्रदेश और कोलकाता कप सिरप आसूला जमापड़ी। पुलिस ए संस्थार मालिक प्रवीण दास को धरने विभिन्न स्थान में चढ़ाऊ जारी रखी। गत 3 वर्ष है प्रवीण जीएसटी फांकी अभियोग रही। सेपटे फार्मा लाइसेंस रद्द प्रयास आरंभ कर पुलिस। एपटे आज लैब्रु जबत कप सिरपर सांपल व नमूना टेस्ट रिपोर्ट आसिबो। आवश्यक स्थले राज्य बाहर को गस्त कर कमिशनरेट पुलिस यार तदंत चलाइबो सूचना रही। गत 1 तारिख में बरमुंडारू राज्य बाहर को चालाण बेले 2 चालाणकारी को पुलिस माड़ी बसला। घटनास्थल प्राय 2400 कप सिरप बोतल जबत होता। यह घटना 2 अभियुक्त दिलीप दर्दा और आशीष कुमार साहू गिरफ्त होती। राजधानी कप सिरप जबत घटना एमएस फार्मा केयर इंडिया मालिकों को धरने पुलिस चढ़ाऊ जारी। एमएस फार्मा केयर इंडिया को अहमदाबाद हिमाचल प्रदेश और कोलकाता कप सिरप आसूला जमापड़ी। पुलिस ए संस्थार मालिक प्रवीण दास को धरने विभिन्न स्थान में चढ़ाऊ जारी रखी। गत 3 वर्ष है प्रवीण जीएसटी फांकी अभियोग रही। सेपटे फार्मा लाइसेंस रद्द प्रयास आरंभ कर पुलिस। एपटे आज लैब्रु जबत कप सिरपर सांपल व नमूना टेस्ट रिपोर्ट आसिबो। आवश्यक स्थले राज्य बाहर को गस्त कर कमिशनरेट पुलिस यार तदंत चलाइबो सूचना रही। गत 1 तारिख में बरमुंडारू राज्य बाहर को चालाण बेले 2 चालाणकारी को पुलिस माड़ी बसला। घटनास्थल प्राय 2400 कप सिरप बोतल जबत होता। यह घटना 2 अभियुक्त दिलीप दर्दा और आशीष कुमार साहू गिरफ्त होती।